हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे न्यू वीडियो में। आज हमारे पास रहने वाले हैं दो ट्रैक्टर, एक सबसे पुराना तो एक सबसे नया। और देखते हैं कि ये दोनों जंप कौन पार कर पाता है, दोनों में से कौन सा ट्रैक्टर। तो दोनों के पीछे ट्रॉली बराबर है, माल बराबर है। तो चलो देखते हैं इस जंप के असली बादशाह ट्रैक्टर दोनों में से कौन सा ट्रैक्टर है। तो आप सभी चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कॉमेंट कर दो। और चलो आगे वीडियो देखते हैं।